एक बार एक तोता और एक हाथी गहरे दोस्त थे। तोता छोटा था, लेकिन हमेशा मुस्कुराता रहता था। एक दिन जंगल में भयंकर सूखा पड़ा। सब जानवर पानी की तलाश में इधर उधर भटकने लगे। हाथी के पास ताकत थी, पर दिशा का अंदाजा नहीं। तोता आसमान से उड़ता गया और दूर एक झील खोज निकाली। वो तुरंत हाथी के पास लौटा। चलो दोस्त, मैंने पानी ढूंढ लिया है। हाथी की आंखों में आंसू थे। तू छोटा है, पर तेरी दोस्ती सबसे बड़ी है।